एक किसान और एक गोरिल्ला मिलकर कड़ी मेहनत से रेगिस्तान में एक घर बनाने का सपना देखते हैं। गोरिल्ला दूर दूर से भोजन और पानी लाता है, जबकि किसान ईंटें और सामान जुटाने में मेहनत करता है। धीरे धीरे उनका सपना पूरा होता है। एक दिन दोनों घर के बाहर बैठकर आराम कर रहे होते हैं। तभी अचानक तेज बाढ़ आ जाती है और पानी उनके घर को डुबो देता है। यह देखकर किसान का दिल टूट जाता है और गोरिल्ला भी आंसू बहाने लगता है, लेकिन उनकी मेहनत का